जय हिंद साथियों। ये जो अपनी पाठशाला चूरू में आपको ये बच्चा दिखाई दे रहा है, इसकी उम्र 7 साल है और केवल 20 दिन पहले इसकी आवाज़ में एक गाना फेसबुक पर अपलोड किया था, इसी फेसबुक आईडी पर। और उसमें केवल 20 दिन में ही 11 मिलियन लोगों ने अशोक को अपना प्यार दिया, इसकी आवाज़ को सुना, सराहा। और अभी 2 दिन पहले ही अशोक के का एक दूसरा गाना है, उसको भी फेसबुक पर लगाया, यूट्यूब पर भी लगाया। तो केवल 2 दिन में वो 7 मिलियन से भी ज़्यादा आप जैसे साथियों ने अशोक को भरपूर प्यार दिया है। निश्चित रूप से एक दिन अशोक है वो नई ऊंचाइयों को छुएगा। एक बार में जिस गाने पर 20 दिन में 11 मिलियन साथियों ने देखा, उस गाने को अशोक फिर से गा करके आपको बता रहा है। शुरू करो अशोक। चाहूँगा मैं तुझे हरदम, तू मेरी जिंदगी, मांगू रब से तेरी खुशियाँ, ये मेरी बंदगी। जुनू मेरा तुझे पाना, संग जीना संग मरना, यही है दिल लगी। हो मेरे सनम मेरे हमदम, चाहता रहूं जन्म जन्म। मेरे सनम मेरे हमदम, चाहता रहूं जन्म जन्म। टना ना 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 ना, टना ना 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 ना, टना ना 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 ना, टना ना ना ना, टना ना ना ना, टना ना ना। तुम्हें देखे बिना सारा जग सोना मुमकिन नहीं है, तेरे बिना जीना। सोचता हूँ पल पल तेरी ये बातें, न कटे ये दिन मेरा, न कटे ये रातें। जुनू मेरा तुझे पाना, संग जीना संग मरना, यही है दिल लगी। ओ मेरे सनम मेरे हमदम, चाहता रहूं जन्म जन्म। वेरी गुड मेरे सनम। शाबाश शाबाश। तो इस गाने पर अशोक को 20 दिन में ही 11 मिलियन से भी ज़्यादा साथियों ने अपना प्यार दिया है। और अब दूसरा गाना जिनको 2 दिन पहले ही इसी फेसबुक पर लगाया है, तो 2 दिन में ही 7 मिलियन से ज़्यादा साथियों ने अशोक अपना प्यार दिया है। और करीब 20,000 साथियों ने इसको शेयर किया, इसके गाने को। निश्चित रूप से इसका भविष्य उज्जवल होगा और हम सब मिलकर के इसी सोशल मीडिया के माध्यम से इसको एक बेहतर प्लेटफार्म देंगे। और मैं गाता हूँ वो दूसरा गाना। अशोक वो जो 2 दिन पहले गाया था वो गाना गाओ। रच के रुलाया, रच के हंसाया, हमने दिल को के इस कमाया। मांगा जो उसने एक सितारा, हमने जमीन पे चांद बुलाया। वो जो आँखों से हाय, वो जो आँखों से एक पल ना ओझल हुए, वो जो आँखों से एक पल ना ओझल हुए, लापता हो गए देखते देखते। सोचता हूँ कि वो कितने मासूम थे, सोचता हूँ कि वो कितने मासूम थे। क्या से क्या हो गए देखते देखते, क्या से क्या हो गए। ओ ओ ओ ओ
थे वो सांसें बन के, कभी आते जाते थे वो सांसें बन के, कभी बेवजह हो गए देखते देखते, बेवजह हो गए। ओ जीने मरने की हम पे खता और हमी, जीने मरने की हम पे खता और हमी, बेवजह हो गए देखते देखते। सोचता हूँ कि वो कितने मासूम थे, सोचता हूँ कि वो कितने मासूम थे, क्या से क्या हो गए देखते देखते, क्या से क्या हो गए। ओ वेरी गुड, वेरी। इस गाने को 2 ही दिन में 7 लाख से ज़्यादा साथियों ने अपना प्यार दिया है। शुक्रिया साथियों, इस बच्चे के लिए यूं ही अपना प्यार है वो बनाए रखिए, और इस सोशल मीडिया के माध्यम से अपन ऐसे, अशोक की जो मम्मी है वो बहुत ही संघर्षों में इन 4 भाइयों को वो पाल रही है, कभी मांग करके। हालांकि अपनी पाठशाला में उनके लिए अपन इनके लिए सारी सुविधाएं, राशन पानी की है, इनके कपड़े की है, सारी सुविधाएं इनको प्रोवाइड करवा रहे हैं। फिर भी वो मजदूरी करके, बीच में मजदूरी करके इनको पालती है, और पिता है वो न होने के बराबर हैं। घर के हालात बहुत दयनीय हैं, उसके बावजूद बच्चे में हुनर है जो निश्चित रूप से एक दिन इसको आगे लेके जाएगा, इस परिवार को आगे लेके जाएगा। और शुक्रिया फिर से, आप सब साथियों ने अपना बहुत सारा प्यार अशोक को दिया है। इस प्यार को लगातार बनाए रखिएगा। जय हिंद।